अरे बच्चों देखो, यहाँ पर तो कितनी सारी खिलौने वाली गाड़ियाँ हैं। देखो इतने बड़े टोकरे में खिलौने वाली गाड़ियों का ढेर लगा हुआ है। कुछ गाड़ियाँ तो दिखाई दे रही हैं, लेकिन कुछ गाड़ियाँ तो नीचे दबी पड़ी हैं। हमें देखना पड़ेगा इसमें कौन कौन सी गाड़ी है और उन गाड़ियों को चलाकर भी देखना पड़ेगा। देखो ऊपर तो बाइक है और ये तो मुझे हेलीकॉप्टर की डंडी लग रही है, पर नीचे तो कौन कौन सी गाड़ी है ये देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस टोकरे को पलटना पड़ेगा ताकि हम नीचे वाली गाड़ियां भी देख पाए। ये देखो इसमें से तो कितनी सारी गाड़ियां निकली हैं। चलो चलो बच्चों, आज तो बहुत मजा आएगा वीडियो में। चलो चलो एक एक गाड़ी को निकालते हैं और चला कर देखते हैं। शुरुआत तो अपने डंपर ट्रक से करेंगे। चलो चलो, ये रहा हमारा डंपर ट्रक। कितना बड़ा डंपर ट्रक है और यहाँ पर तो कुछ जानवर भी हैं। देखो 2 जानवर। चलो ऐसा करते हैं, इन जानवरों को डंपर ट्रक की सैर करा देते हैं। अरे ये क्या, यहाँ पर तो रेंडियर और शिप भी है। चलो चलो तुम भी डंपर ट्रक में आ जाओ और डंपर ट्रक की सैर करो। बाय बाय। चलो, ये तो बहुत बड़ा ऑटो है बच्चों, कितना खूबसूरत ऑटो है। वाओ, चलो जाओ। ये देखो थार गाड़ी भी है यहाँ पर, ये तो बहुत अमेजिंग है। वाओ, ये गई। एक और ऑटो है यहाँ पर, देखो बच्चों, ये भी गया। ये देखो, और एक और ऑटो है हमारे पास। चलो इसे भी चला देते हैं। बाय। ये क्या, रेसिंग कार। चलो चलो, कितनी सुंदर रेसिंग कार है। चलो तुम भी जाओ। और ये है हमारे पास यहाँ पर इतनी बड़ी हमारी पल्सर बाइक। कितनी सुंदर, कितनी प्यारी बाइक है। चलो इसे भी भेज देते हैं। बाइक तुम भी जाओ, तुम तो डंपर ट्रक में ही टक्कर मारती हो हमेशा। और ये है हमारा हेलीकॉप्टर। चलो हेलीकॉप्टर तुम भी जाओ यहाँ से। बच्चों को और गाड़ियाँ दिखाने दो। बच्चों बग्गी वाली गाड़ी भी देख लो। चलो चलो इसे भी बाय कर दो, हम अपनी और गाड़ियाँ देखते हैं। ये तो बहुत बड़ी पिकनिक वाली बस है, इसको क्या बोलेंगे, वेरी गुड। और इसके लिए क्या करेंगे, वीडियो को लाइक। जाओ। और ये आ गई हमारी जेसीबी। ये तो खुदाई के काम आती है, पर इस जेसीबी को आज कौन चलाएगा? इस जेसीबी को हमारा जॉन चलाएगा। चलो जॉन तुम चलाओ हमारी ये जेसीबी। जॉन लेकर जा रहा है जेसीबी को। ये लो, जॉन तो पहुंच गया जेसीबी लेकर। चलो चलो, ये है हमारा ट्रैक्टर, आइसर ट्रैक्टर। और इसकी ट्रॉली में भी कुछ को लोडिंग करना पड़ेगा। क्या लोडिंग करें, चलो चलो ढूंढते हैं। ये तो साइकिल है। चलो चलो, आइसर ट्रैक्टर की ट्रॉली में हमने साइकिल की लोडिंग कर दी है। चलो चलो ट्रॉली, ट्रैक्टर ट्रॉली तुम भी जाओ। बाय। और ये क्या, यहाँ तो पुलिस वाली गाड़ी भी है, बड़ी सुंदर बड़ी प्यारी पुलिस कार हमारी। चलो बाय। और ये क्या, ये तो एक और आइसर ट्रैक्टर है, इसकी ट्रॉली में भी कुछ लोडिंग करना पड़ेगा। चलो चलो, इसकी ट्रॉली में तो हम अपना ऑटो लोड कर देते हैं। चलो चलो, देखो बच्चों, हमने अपने आइसर ट्रैक्टर को लिया और यहाँ से हमने अपना ऑटो ले लिया। यहाँ पर तो एक और ऑटो भी है। चलो पहले इस ऑटो की लोडिंग करके हमने ट्रैक्टर ट्रॉली में रख दी है और इसको आगे भेज देते हैं। चलो चलो तुम आगे जाओ। ये देखो देखो बच्चों, यहाँ पर तो हमारा HMT ट्रैक्टर भी पड़ा है। चलो इस ट्रैक्टर को सीधा कर लेते हैं और इस ट्रैक्टर में इसकी ट्रॉली को अटैच कर देते हैं। ये देखो हमने इसको अटैच कर दिया है। और ये क्या, यहाँ पर तो एक रेसिंग जीप है। चलो इसमें इसकी लोडिंग कर देते हैं और इस ट्रैक्टर ट्रॉली को भी आगे भेज देते हैं। चलो तुम भी जाओ। ये देखो, ये गाय कैसे पड़ी है। अरे ये देखो बच्चों, ये तो चलने वाली गाय है, इसमें तो पहिए लगे हैं। चलो गाय को भी आगे भेज देते हैं। ये गई। ये देखो देखो, यहाँ पर ये क्या, ये तो जंगल सफारी ट्रक है। मुझे लगता है इसके अंदर जंगली जानवर भी है, बड़े आराम से उठाना होगा। ये देखो, इन जानवरों को इसमें सीधा करना होगा और इन्हें भी हमें आगे भेजना होगा। चलो चलो जंगल सफारी ट्रक, तुम ये जानवर लेकर जाओ। ये देखो, हमारी मैजिकल गाड़ी तो थार गाड़ी के नीचे दब गई है और हमें इसे साइड करना होगा और अपनी थार गाड़ी को भी निकालना होगा। ये देखो बच्चों, मैंने आज क्या किया, थार गाड़ी के ऊपर मैजिकल कार को खड़ा कर दिया। ये देखो, ये तो अपनी आईज भी नहीं खोल रही है। मुझे लगता है ये बहुत थक गई है। चलो इसे थार गाड़ी के साथ भेज देते हैं। ये देखो, कैटी वाली कार। चलो चलो, इसे भी निकालना पड़ेगा। इतनी प्यारी कैटी वाली कार है। चलो इसे भी बाय करते हैं। बाय। और ये क्या, हमारी मकड़ी तो HMT ट्रैक्टर के नीचे दब गई। चलो चलो मकड़ी की मदद करते हैं, HMT ट्रैक्टर को उठाते हैं और इसके अंदर इसकी ट्रॉली को अटैच कर देते हैं। और इसकी ट्रॉली में हम क्या रखेंगे, हमारी जो मकड़ी पड़ी है उसको लेकर आते हैं। ये देखो मकड़ी,
चलो इसे सीधा करते हैं और इस मकड़ी को इस ट्रॉली में बिठा देते हैं और एचएमटी ट्रैक्टर को आगे भेज देते हैं। चलो जाओ हमारे एचएमटी ट्रैक्टर। ये देखो पुलिस गाड़ी के नीचे ये गाड़ी दब गई है। ये देखो इसको उठाना पड़ेगा, सीधा करना पड़ेगा और इस गाड़ी को भी सीधा करना पड़ेगा और इस गाड़ी को हमने इस गाड़ी के ऊपर ही बिठा दिया है। चलो चलो तुम भी जाओ। वाह भाई वाह। ये देखो यहाँ पर तो हमारी सारी गाड़ियां पलट गई हैं। चलो इनको सबको एक साथ सीधा कर लेते हैं। थार गाड़ी, ऑटो वाली गाड़ी, ऑटो वाली गाड़ी और ये एक और थार गाड़ी और ये है हमारी बाइक। चलो कितनी प्यारी लग रही है ये तो लाइन में लग के। और इन्हें हम एक एक कर आगे भेज देते हैं। चलो बाइक, चलो ऑटो, चलो ऑटो, चलो थार गाड़ी, चलो थार गाड़ी, चलो तुम भी ऑटो और चलो तुम भी थार गाड़ी। पर ओ नो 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 नो, यहाँ पर क्या हो गया है? यहाँ पर तो एक ट्रैक्टर हमारा 2 टायर पे खड़ा हो गया है, वो भी ट्रॉली के ऊपर चढ़ के। और इसने तो हमारी थार गाड़ी को टक्कर मार दी है। चलो चलो थार गाड़ी को सबसे पहले साइड करते हैं, इस ट्रैक्टर को सीधा कर रखते हैं और इसमें इसकी ट्रॉली को अटैच कर देते हैं। और ये देखो इसका टायर भी सीधा करना पड़ेगा बच्चों। और इसकी ट्रॉली में हमने थार गाड़ी को लोडिंग कर दिया है और इसको भी अब हम आगे भेज देते हैं। ये देखो ये गया। अब हमने अपने सारे ठेर वाली गाड़ियां आपको चलाकर दिखा दी हैं। देखो बच्चों कितनी प्यारी प्यारी गाड़ियां थी। चलो बच्चों इन प्यारी प्यारी गाड़ियों के लिए वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय बाय मेरे बच्चों।